تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وقال النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر معزز السامعين حمد و ثنا کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ سورۃ النازعات میں پائی جاتی ہے. اسی طرح ترمذی کی ایک روایت کریمہ جس کو امام البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے. پچھلے خطبے میں وضو کے نواقص, وضو کو توڑنے والی چیزیں ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے. آج کے خطبے میں ہم یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ نماز کے شرائط کو ذکر کریں کہ نماز اگر ہماری قبولیت کے درجے پہ پہنچنا ہے تو کن چیزوں کا اور کن امور کا ہمیں خیال رکھنا ہوگا. نماز کے شرائط میں داخل ہونے سے پہلے حمد و ثنا کے بعد جو سورۃ النازعات کی آیت کریمہ ہم نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. رہا وہ انسان جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے, وَنَهَا النَّفْسَ اور اپنے نفس پر اسے کنٹرول حاصل ہے خواہشات کے مقابلے میں, خواہشات پر وہ کنٹرول کرتا ہے, نفس کا غلام نہیں بنتا بلکہ نفس کو اپنا غلام بناتا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, ایسے آدمی کا ٹھکانہ جنت ہے. اس آیت کی تفسیر میں علامہ ابن القیم رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں اور بڑی پتے کی بات بیان کرتے ہیں کہ انسان جو ہے اپنے رب کے سامنے جو کھڑا ہوتا ہے وہ عام طور پر دو مقامات پر, دو جگہوں پر اس کا قیام ہوتا ہے رب کے سامنے. ایک کھڑتا ہے دنیا کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں نماز کی حالت میں وہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, اس آیت کی روشنی میں کہتے ہیں. دوسرا قیامت کے دن حشر کے میدان میں اپنے رب کے سامنے وہ کھڑا ہوتا ہے. تو یہ دو مقامات ہیں جہاں بندہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. مزید کہتے ہیں اس آیت کی روشنی میں کہ اگر بندے کا دنیاوی قیام, دنیا میں جو اپنے رب کے سامنے وہ کھڑا ہوتا ہے اس میں اگر اسے کامیابی مل جائے تو آخرت میں جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے والا ہوتا ہے اسے ضرور کامیابی مل جائے گی. اگر دنیا میں وہ رب کے سامنے کھڑے ہونے میں ناکام ہو جاتا ہے تو حشر کے میدان میں قیامت کے دن بھی وہ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے میں ناکام ہو جاتا ہے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. ترمذی کی جو روایت ہم نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان کیا, اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة, کہ قیامت کے دن انسان کا جو حساب لیا جائے گا اس کے اعمال میں سب سے پہلے اس کے اعمال میں سے اس کی نمازیں دیکھی جائے گی, نمازوں سے متعلق اس کا حساب کیا جائے گا. کہہ رہے اللہ کے رسول فإن صلحت, اگر وہ نمازیں ہیں اس کی درست نکل جائیں, فقد افلح وانجح, یقیناً ایسا بندہ کامیاب ہو گیا. وان فسدت, اگر نمازیں خراب ہو جائیں رب کے سامنے اس کا قیام درست نہ نکلے دنیاوی قیام, فقد خاب وخسر, یقیناً وہ ناکام اور نامراد لوٹتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ ماعون میں کیا فرمایا, الذین هم عن صلاتهم ساهون, کچھ لوگ ہیں جو نمازوں میں سستی کرتے ہیں, نمازوں میں سستی کا اظہار کرتے ہیں. تو اسی اعتبار سے تاکہ ہمارا قیام, یہ دنیاوی قیام رب کے سامنے کھڑے ہونے والا درست نکلے تاکہ قیامت کے دن ہم کامیاب ہو جائیں, نماز ہماری درست ہونی چاہیے. نماز کے شرائط پر ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے. چونکہ ہم شرائط اور شروط بول رہے ہیں اس کا مطلب وہ شرط کا پلورل ہے, شرط کی جمع ہے. شرط کسے کہتے ہیں, اگر نماز سے جوڑ کر ہم بولیں کہ نماز میں شرائط سے مراد وہ شرائط ہیں جس پر نماز کی صحت, نماز کا درست ہونا منحصر اور ڈپینڈ ہو.
यानी वो शराइत और कंडीशंस पर हम नमाज पढ़ेंगे तो हमारी नमाज कबूलियत के दर्जे पे पहुंच जाएगी, और अगर उन शराइत को हम नजरअंदाज करेंगे, उन शराइत की पाबंदी हम नहीं करेंगे तो हमारी नमाज बातिल हो जाएगी। और ये मुकम्मल तौर पर 9 शराइत कुरान और हदीस की रोशनी में मौजूद है, 9 शराइत है। और हमें गौर करना चाहिए कि हमारी नमाज, चूंकि हम रब के सामने खड़े हो रहे हैं, और हर आदमी को अपने नफ्स का जायजा लेना चाहिए, अपने नफ्स का मुहासबा करना चाहिए कि मेरी नमाजें कहां तक दुरुस्त हैं, और कुरान और हदीस से मेरी नमाजें कहां मेल खा रही हैं, किस हद तक मुआफकत हो रही है। उन्हीं शराइत में से जो पहली शर्त है वह इंसान के पास ईमान की शर्त, इस्लाम की शर्त, ईमान और इस्लाम की ऐसी शर्त है जो इंसान का अपना रब के ऊपर अकीदा, अकीदे तौहीद, ये ऐसी शर्त है, यहीं से उसके आमाल की कबूलियत का दरवाजा खुलता है। जिस इस्लाम की जिद क्या है, कुफ्र है। एक काफिर मस्जिद में दाखिल हो जाए, हजार सजदे कर ले, चूंकि उसके दिल में गैरुल्लाह की मोहब्बत मौजूद है, वो रब के लिए भी सजदा कर रहा है, गैरुल्लाह के लिए भी सजदा कर रहा है, उसकी नमाजें कयामत के दिन उसके मुंह पे मारी जाएंगी। मुआशरे में मौजूद एक ऐसे आदमी की आप मिसाल हमें दीजिए जो कुफ्र करता है लेकिन चैरिटी बहुत ज्यादा करता है और बहुत ज्यादा सलाहियतमंद है, टैलेंटेड है, लोगों की भलाई के लिए काम करता है, सब बातें अपनी जगह दुरुस्त है, हर एतराफ, हर टैलेंट का एतराफ किया जाएगा, लेकिन उसका अमल, नेक अमल हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा। और ये अकीदे तौहीद ऐसी नियमत है बंदे के पास जो इंसान के अंदर मौजूद तमाम टैलेंट पर भरी पड़ जाती है, तमाम खूबियों पर, एक नेकी तौहीद की सब पर भारी पड़ जाती है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी बयान फरमाया, लेकिन अशरकता ऐ नबी, अगर आप शिर्क करेंगे, आपका अमल भी हम क्या करेंगे, जाया कर देंगे, बर्बाद कर देंगे। नबी से मुकाबला याद रखिए, अल्लाह अंबिया को नहीं छोड़ता जब वो शिर्क और कुफ्र करेंगे। लेकिन अशरकता लयहबतन अमलुका वलतकूनन्ना मिनल खासिरीन, आप खसारा उठाने वालों में से हो जाएंगे। सूरह ज़ुमर अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह मायदा में क्या बयान फरमाया, कहा वमन यकफुर बिल ईमान, जो इंसान ईमान का इनकार करता है, फकद हबत अमलु, उसका अमल बर्बाद हो जाता है, वहुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन, और कयामत के दिन वो खसारा उठाने वालों में से हो जाता है। इसी तरह अल्लाह ताला ऐसे कुफार के बारे में कहा जो बहुत ज्यादा नेकियां करते हैं, बहुत ज्यादा खैर का काम करते हैं, हो सकता है रिफाई काम करते होंगे, सोशल वर्क करते होंगे, ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ने सूरह फुरकान में बयान फरमाया, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا, ऐसे कुफार जो नेक आमल हमारे लिए पेश करते हैं, हम उनके आमल को कयामत के दिन भूसा बनाकर उड़ा देंगे। भूसे की कोई हैसियत होती है, वैसे काफिर के अमल की हैसियत है अल्लाह के नजदीक। और याद रखिए, अल्लाह ताला हमेशा रही था अपने बंदों पर, लेकिन सवाल यहाँ ये, फिर भी देखिए अल्लाह का निजाम कितना बेहतरीन है, काफिर जो नेकियां कर रहा है अल्लाह उस पर भी जुल्म नहीं करता, क्योंकि उस पर के पास ईमानी शर्त मौजूद नहीं है, उसकी वजह से अल्लाह उसका अमल नहीं कबूल कर रहा है, लेकिन दुनिया में जो चैरिटी कर रहा है उसे दुगनी दौलत देकर अल्लाह ताला उसका एहसान, या उसका जो लोगों पर वो एहसान कर रहा है उसका हक अदा कर देता है अल्लाह, उस पर भी जुल्म नहीं करता। इसीलिए आप देखेंगे काफिर जो बहुत ज्यादा लोगों में खैरात, सदका व खैरात करता है, अल्लाह उसको दिन ब दिन दौलत दे रहा है। ये अल्लाह का निजाम है, अल्लाह की रहमत है, अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करते। इसीलिए अगर उसके आमाल कबूल किए जाने चाहिए तो उसको चाहिए कि वो इस्लाम कबूल करे, ये ईमान के शर्त पर आ जाए। इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह तौबा आयत नंबर 17 में क्या बयान फरमाया, सूरह तौबा आयत नंबर 17 में अल्लाह ने बयान फरमाया, मा कान लिल मुशरिकीन अन यअमुरु मसाजिद अल्लाह, कि किसी मुशरिक के लिए जायज नहीं है कि वो मस्जिद तामीर करे। मा कान लिल मुशरिकीन अन यअमुरु मसाजिद अल्लाह शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिल कुफ्र, जबकि वो अपने ऊपर कुफ्र की गवाही देते हैं, जायज नहीं कि वो मस्जिद तामीर करे।
और अल्लाह ने कहा उलाइक हबितत अमालुहुम, अल्लाह उनके अमाल को जाया कर देगा, बर्बाद कर देगा, वो फिन नारी हम खालिदून, और कियामत के दिन वो जहन्नम में रहेंगे और हमेशा जहन्नम में रहेंगे। तो मालूम ये हुआ खुसूसी तौर पर, चूंकि हमारा मौजू से मुताल्लिक बात है नमाज, और उमूमी तौर पर कोई भी नेक अमल अगर हमारा कबूल होना है तो इस्लाम ईमान की शर्त अकीदे तौहीद की अव्वलीन शर्त, बुनियादी शर्त है, उसके बाद ही हमारे आमाल को कबूलियत का दर्जा मिलता है। ऐसे ही नमाज का मसला भी है। इसी तरह दूसरी शर्त जो इन नमाज के लिए है वो है अकल, इंसान का होश की हालत में होना। अगर इंसान अकल की जिद क्या है, मजनून, दीवानगी, बेहोशी, अगर बेहोशी की हालत में चला गया और अकल ठिकाने पे नहीं है, पागल हो गया, दीवाना हो गया, तो ऐसे आदमी का अल्लाह ताला नमाजों का हिसाब नहीं लेते। फर्ज करें कोई आदमी अच्छा था, अचानक मेंटल हालत उसकी बदल गई, तब्दील हो गई, एक साल के लिए वो वैसे ही रहा, उसके बाद फिर उसे होश आया, दवाएं खिलाया गया तो अच्छा हो गया, तो क्या एक साल की पूरी नमाजों का अल्लाह से मुआखजा करेगा कि दीवानगी की हालत में तू क्यों नहीं पढ़ा, इस्लाम इतना सख्त तो नहीं है? तो उसकी तमाम वो नमाजें जो दीवानगी की हालत में उसने छोड़ा, अल्लाह माफ कर देंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, रुफ़िअल क़लम अन सलासतीन, तीन लोगों पर अल्लाह ताला हिसाब व किताब उठा लिए है, मरफूअल क़लम है, अल्लाह उनका हिसाब नहीं लेते, उनका हिसाब शुमार नहीं किया जाएगा। एक नंबर एक, आनिम नाइम, सोने वाला हत्ता यस्तैखिज़, यहां तक कि जाग जाए। इस हदीस का मतलब यह है कि आप फजर के लिए उठे, अलार्म रखे, अलार्म बजने के बाद अगर आप नहीं उठ रहे हैं, ऐसी सूरत में अल्लाह माफ करता है, माफ भी हो कि आप उठने के बाद नमाज पढ़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि रात में मैंने अलार्म ऑफ करके सो गया, मेरी खुद नीयत नहीं है फजर पढ़ने की, और सुबह उठकर मैं हदीस पेश करूं, देखिए मैं सो रहा था, अल्लाह ने माफ कर दिया, ये हदीस का मतलब नहीं है। हदीस का मतलब कि नींद जो होती है वो बेहोश की हालत, कहते हैं नींद को कहते हैं उख्तुल मौत, मौत की बहन है, इंसान होश में नहीं रहता, तो कभी उसकी जो आग लग गई वो नमाज नहीं पढ़ पाया तो अल्लाह वो माफ कर देगा, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि हम रोजाना सो जाए और नमाज छोड़ दें। अभी फजर की बात ही नहीं, हर कोई भी नमाज से पहले आप सो रहे हैं तो यही हदीस फिट बैठती है। इसी तरह दूसरा आदमी वल मजनून, दीवाना, हत्ता युफ़िग़, यहाँ तक कि उसको इफाखा मिल जाए, यहाँ तक कि वो पागलपन से होशियारी की हालत में आ जाए, अकलमंदी की हालत में आ जाए, जब तक वो दीवाना था अल्लाह उस पर मुआखजा नहीं करेंगे, इल्ला ये कि वो इबादतें जो बदनी है, बदनी इबादतों पर उसका मुआखजा नहीं किया जाएगा। बदनी इबादतों से मुराद रोजा है, नमाज है, अलबत्ता माली इबादतें उस पर वाजिब होंगी, ज़कात वगैरह का अदा करना, जाहिर सी बात है वो दीवाना है, ज़कात कैसे निकालेगा, जाहिर सी बात है ये किस आदमी को ख्याल रखना चाहिए, जो दीवाना है उसके जो सरपरस्त होते हैं, अगर उस दीवाने के नाम पर बाप ने कोई प्रॉपर्टी रखी है या बाप ने ऐसा माल दिया है जिस पर ज़कात वाजिब होती है, तो सरपरस्त हज़रात इस बात का ख्याल रखेंगे कि माली इबादत साकित नहीं होती उससे, वो ये नहीं कह सकता कि मैं हालत जुनून में था इसलिए ज़कात अदा नहीं करूँगा। तीसरा आदमी वो सगीर हत्ता यबलुग, छोटा बच्चा यहां तक के बालिग हो जाए, तो ये तीन लोगों पर अल्लाह ताला मुआखजा नहीं करते, शरीयत पर मुआखजा नहीं करती। ये एक चीज थी जो दूसरी शर्त हमने आपके सामने जिक्र की, अकल का होना बुनियादी शर्त है नमाज पढ़ने के लिए। तीसरी चीज देखिए, इसीलिए कुछ लोग अकलमंद होते हैं, बालिग भी होते हैं, लेकिन शराबी होते हैं, क्या उन्हें इजाजत दी जा सकती है नमाज में हमारे सब में खड़े होकर नमाज पढ़े? नहीं दी जा सकता। क्यों? उसे होश नहीं है, शराब पी लिया है, तो हो बेहोशी की हालत में जो है उस पर नमाज जो है उसे पढ़ने की हमें हुक्म नहीं दिया जाएगा, अलबत्ता वो होश में आने के बाद वो नमाज पढ़ेगा, नमाज साकित भी नहीं हुई उसकी, नमाज की जो जिम्मेदारी है वो उसके कंधों पर बाकी है। इसी तरह तीसरी है सिन्ने तमीज। सिन्ने तमीज किसे कहते हैं कि आदमी का खैर और शर को पहचानने का तरीका मालूम हो, कि इसको पता चले एक बच्चे को कि ये बुराई है और ये अच्छाई है, ये गलत है और ये सही है। इस उम्र को जब बच्चा पहुंच जाता है उसे नमाज का हुक्म दिया जाना चाहिए, जैसा कि अल्लाह के रसूल ने मुस्तद अहमद और अबू दाऊद की रिवायत है,
जिसको इमाम अल्बानी रहिमहुल्लाह ने सही करार दिया है। ऊपर अगर जगह है तो आप ऊपर चले जाइए, ऊपर जगह है तो 10 मिनट आप खड़े रह जाएंगे, ऊपर अगर जगह है चले जाइए। तो मुस्तद अहमद की रिवायत है और अबू दाऊद की रिवायत है जिसको इमाम अल्बानी रहिमहुल्लाह ने सही करार दिया है। कहते हैं हदीस को गौर से सुनिए, हमारे माशरे के लोगों को ये हदीस कान खोल कर सुनना चाहिए। अपने औलाद को नमाज का हुक्म दो जब वो 7 साल को पहुंच जाए, उसके बाद वज़रिबू अलैहिम वहुम अबनाउ अश्री सिनीन, जब 10 साल को पहुंच कर नमाज नहीं पढ़े तो वालिदैन को चाहिए कि बच्चों को मारे। आज हमारे माशरे की हालत क्या है, बच्चा 18 साल का हो जाता है, 19 साल का हो जाता है, नमाज नहीं पढ़ता। बुजुर्ग आदमी बाप मस्जिद में आ रहा है, पहली सफ में नमाज पढ़ रहा है और अपने बच्चे से मुतालिक उसे शिकायत है कि मेरी औलाद नमाज नहीं पढ़ती। यहाँ हम भी गलती करते हैं, गलती ये करते हैं जब बच्चा 7 साल को पहुंचता है उसे हम नमाज नहीं पढ़ाते, नमाज का हुक्म नहीं देते, नमाज का तरीका दुआओं वगैरह का एहतमाम नहीं सिखाते। अचानक हमारा भी दिल करता है कि 18-20 साल की उम्र को पहुंच कर वो नमाजी बन जाए और मौलाना लोगों से मिलकर शिकायत करते हैं, मौलाना हमारा बच्चा नमाज नहीं पढ़ता। क्या फायदा शिकायत करने का, क्या फायदा, जब हमने बच्चे को बचपन से उसकी दीनी तरबियत नहीं की, फिर अचानक 18 साल में वो नमाजी बन जाए। हमारी कोशिश ये होती है नहीं, तरबियत पर ध्यान दीजिए, खास तौर पर छोटे बच्चों की। तो अल्लाह के रसूल ने कहा 10 साल की उम्र को पहुंच कर वो नमाज ना पढ़े तो समारो वज़रिबू अलैहिम बिल फिल मज़ाजे, और उनके बिस्तरों को अलग करो। शरीयत की बहुत बड़ी हिकमत है इसमें। इसी तरह ये तीसरी चीज सिन्ने तबीस को पहुंचना। चौथी चीज वजू, वजू करना ये नमाज के लिए अव्वलीन शर्त है। वजू जिससे टूट जाता है वो दो चीजें, एक हदसे असगर, दूसरा हदसे अकबर। हदसे अकबर से मुराद कि आदमी जुनूबी हो गया, गुस्ल उस पर वाजिब हो गया, इसे हदसे अकबर कहते हैं। हदसे असगर कहते हैं आदमी ने हवा खारिज कर ली, या जो कल पिछले खुतबे में हमने जो चीजें आपके सामने बतलाई उन 7 चीजों में से जो कोई एक चीज हमसे सरसद हो गई वजू टूटने वाली, तो इसे हदसे असगर कहते हैं। तो नमाज पढ़ने के लिए इन दोनों हदसों से इंसान को ऊपर उठना चाहिए। और हदसे अकबर अगर नापाक है तो वजू कर लेना चाहिए, और अगर बेवजू है तो वजू की हालत में आ जाना चाहिए, और बगैर वजू के नमाज नहीं होती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मुस्तद अहमद की रिवायत है, सही रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी है, ला सलात लिमन ला वजू अला, उस आदमी की कोई नमाज नहीं होती, उस आदमी की नमाज का कोई एतबार नहीं किया जाएगा जो बगैर वजू के नमाज पढ़ता है। खैर कोई आदमी बगैर वजू की नमाज पढ़ता है तो उसका क्या हुक्म है, जाहिर सी बात है उसे नमाज दोहराने का हुक्म दिया जाएगा। यूं है कि वो वजू करे फिर मस्जिद में दाखिल होकर जितनी रकात उसने पढ़ी है फिर से दोहराए, नमाज वजू के बगैर नमाज ही नहीं होती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा कुमत इला सलाति फअस्बिगिल वजू, जब आप नमाज के लिए खड़े हो जाए तो वजू मुकम्मल करो। नबी करीम सब ने बयान फरमाया वजू करके नमाज पढ़ा करो। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मुस्लिम की रिवायत है, इब्ने उमर अब्दुल्ला बिन उमर सहाबी रसूल खलीफा सानी हजरत उमर के फर्जंद रावी हदीस है, कहते हैं ला यक़बलुल्लाहु सलातन बिगैर तहूर, अल्लाह उस आदमी की नमाज कबूल नहीं करता जो बगैर तहारत के नमाज पढ़ता है। तो तहारत हासिल करना चाहिए, चाहे वो वजू हो या गुस्ल हो। ये चौथी चीज थी जो वजू शर्त है नमाज के लिए, जिसका हमने आपके सामने जिक्र किया है। पांचवी और आखिरी चीज कहकर हम अपनी बात को खत्म करेंगे इंशाल्लाह। जो चीजें बाकी रह जाती है पिछले आगे खुतबे में भी हम आपके सामने जिक्र करेंगे। पांचवी चीज ये है कि नजासत को दूर करना। जिस तरह हम पाकी हासिल करते हैं वैसे ही जो चीजें गंदी हैं उन चीजों को दूर करना, उन चीजों से दूर रहना, ये भी नमाज के शराइत में है। आपने अच्छी तरह वजू कर लिया, अच्छी तरह आपने वजू कर लिया और आप इत्र लगाकर नमाज पढ़ने के लिए ऐसी जगह गए
जहां कूड़ादान है, कचरा लोग डालते हैं, क्या वहां पर खड़े होकर नमाज पढ़ सकते हैं? दुरुस्त नहीं है। नमाज की बुनियादी चल एक चीज ये है कि इजालतुन नजासात, नजासात को दूर करना, गंदगियों को दूर करने से मुराद तीन चीजें हैं यहाँ पर। सबसे पहले इंसान की बदन की सफाई, जो हमने वजू में बतला दिया, तहारत इंसान यहां हासिल कर लिया। दूसरा कपड़ों की सफाई, कपड़े भी उस इंसान के साफ पाक और साफ रहना चाहिए। तो इस सिलसिले में बाज लोगों को ये सवाल करते रहते हैं कि कपड़ों की सफाई से मुराद, जैसे मिसाल के तौर पर कोई आदमी वजू करके घर से निकला, मस्जिद के लिए आ रहा है, दरमियान में उसे कुत्ता लग गया सिर्फ कपड़े पे, तो क्या उसे कपड़े बदलना चाहिए या वजू करना चाहिए? नहीं, ना कपड़े उसे बदलना चाहिए ना वजू करना चाहिए, सिर्फ वो झटक कर अंदर आ गया तो कोई हर्ज नहीं है इंशाल्लाह। इल्ला ये कि अगर कोई चीज ऐसी लग जाए जो काबिले गिरफ्त हो, तो अपना हिस्सा अगर धो लेता भी है आदमी तो कोई हर्ज नहीं है। तो एक तो वजू करना, अपने बदन की सफाई का एहतमाम करना, दूसरी चीज कपड़ों का साफ होना, तीसरी चीज जिस जगह हम नमाज पढ़ रहे हैं वो जगह का साफ पाक वो साफ रहना जरूरी है। जैसा कि आपने मिसाल दिया कूड़ेदान, कचरादान, ऐसी गंदी जगह जहां जाकर नमाज इंसान नहीं पढ़ सकता। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान किया गया सूरह मुद्दस्सिर में मुखातब करते हुए, वसियाबा का फतहिर, ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने कपड़ों को पाक और साफ रखिए, आप अपने कपड़ों को पाक और साफ रखिए। तो इससे मुराद के तहारत का हासिल करना, अगर औरत की हम बात करें, बदन की जो सफाई, हैज से पाक होना, निफास से पाक होना, और अगर मर्द की बात करें, जनाबत से पाक होना और इहतलाम से पाक होना और गुस्ल की हालत में आ जाना। तो ये आज के खुतबे में हमने आपके सामने मुकम्मल तौर पर पांच शराइत का जिक्र किया है। सबसे पहली शर्त तो ये है कि इस्लाम का होना, इस्लाम के बाद इंसान के पास अकल का होना, अकल के साथ साथ सिन्ने तमीज को पहुंच जाना, सिन्ने तमीज के साथ साथ वजू एक शर्त है, वजू शर्त के साथ गंदगी को, नजासात को, जैसे कि तीन चीजें हमने बताया, बदन का साफ होना, कपड़ों का साफ होना, जिस मकाम पर हम नमाज पढ़ रहे हैं उसका साफ होना ये जरूरी है। तो इन्हीं चंद बातों पर हम अपनी बात को खत्म करने की कोशिश करते हैं।